मिस फायर अंडर लोड का किस तरह से ट्रबल शूट होता है। सबसे पहले मिस फायर अंडर लोड जो होता है, गाड़ी लो आरपीएम के ऊपर अगर गाड़ी झटके मारे या गाड़ी मिसिंग करे तो इसको मिस फायर अंडर लोड कहते हैं। इसका सबसे बड़ा मसला जो है वो गाड़ी के स्पार्क प्लग्स में हो सकता है। आमतौर पर मार्केट में जो स्पार्क प्लग्स मिलते हैं वो ज़्यादा रिलायबल नहीं होते, 10-15 हज़ार किलोमीटर के ऊपर ही खराब हो जाते हैं। सबसे पहले आपको स्पार्क प्लग जो है गाड़ी के उनको चेक करना है। इसके बाद गाड़ी का जो इग्निशन सिस्टम है उसको चेक करें, फ्यूल सिस्टम को चेक करें, गाड़ी में कहीं फ्यूल जो है वो गंदा तो नहीं डल गया, और पेट्रोल जो है उसका टेस्ट करना पड़ जाएगा। एयर इनटेक जो है उसके थ्रू एयर फिल्टर वगैरह जो है थ्रॉटल बॉडी होती है इनको चेक करें। वैक्यूम लीक्स को चेक करें कि गाड़ी किसी जगह से वैक्यूम तो नहीं ले रही। इसके अलावा जो गाड़ी का OBD2 स्कैनर है इसको लगा के गाड़ी के ऊपर चेक करें कि गाड़ी के अंदर किसी किस्म का कोई कोड तो नहीं आ रहा। अगर फिर भी आपको ज़्यादा तसल्ली और सेटिस्फेक्शन करवानी है तो एक दफ़ा गाड़ी का जो है वो कंप्रेशन टेस्ट करवा लें कि 4 सिलेंडर या 6 सिलेंडर गाड़ी में 6 सिलेंडर जो है वो प्रॉपरली जो कंप्रेशन है उनका वो ठीक है, उसमें कोई मसला तो नहीं।